अरे अपने पैसे निकाल लेता हूँ और मार्केट जाके कुछ खरीद लाता हूँ। मुझे बहुत दिन से कुछ खाने का मन कर रहा है। अब जल्दी से टोकरी उठा के खेत में काम करने तो आज नहीं जाऊंगा, मार्केट ही चला जाता हूँ जल्दी से। अरे दादी जी, आप तो बहुत अच्छे से काम कर रही हो, बहुत अच्छे से काम करो। अरे दीदी, मुझे जल्दी से ये लेग पीस दे दो, मुझे घर जाके बनाना है और मुझे बहुत तेज भूख लग रही है। अब जल्दी से घर पहुंच गया, अब इसे जल्दी से बना के खा लेता हूँ, बहुत तेज भूख लग रही है। आप लोग प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो, एक ही क्लिक तो करना है मेरे यार, जल्दी से कर दो। अरे इतना सारा सामान लेके आ गया, अब आंटी जी को लेग पीस दे देता हूँ। अरे आंटी जी, ये लो अपना लेग पीस।